यस मैम, मैं भेज रही हूँ। ये दीदी बाहर बारिश। मैम नेटवर्क इशू। तेरी माँ मार्केट से लौटी, उनके पति के कपड़े भीगे मिले ना, तो आज आंसू की बारिश में तू भी भीग जाएगा। कहाँ हो रही बारिश के चूहे? बच गए। मर गए। बारिश हो चुकी क्या दीदी? तुझको बोला था कि खिड़की पे बैठ के बारिश देख रहे, तो कहाँ मर गया था कुत्ते? बारिश ही तो देख रहा था। तो बताया क्यों नहीं? दीदी वो मैं कानपुर की बारिश देखने लगा था ना, वो काजल वीडियो कॉल पे दिखा रही थी। कभी कभी रिश्तों को बचाने के लिए करना पड़ता है। तो रिश्तों को खत्म करने के लिए जो आज करना पड़ेगा ना, वो मैं करूंगी। हैं? आज काजल की फूकी पर मौत बनकर बरसेगी वही बारिश। दीदी मैं छोटा हूँ, मैं जब सहता हूँ इसका मतलब ये नहीं कि जब जाओगी जहां जाओगी मुझे मारोगी। मम्मी ने आपको बोला था कपड़ा उतारने के लिए, मुझे नहीं। यू फेल्ड एज अ डॉटर, नॉट मी। जा रहा हूँ। आशु सॉरी यार, आशु